ஸ்ரீ குருபியோ நமஹ. அனைவருக்கும் நமஸ்காரம். இன்று சிவபெருமானுக்கு விசேஷமான சோமவாரம் இணைந்த பிரதோஷ தினம். இந்த அற்புதமான தினத்தில் நாம் சக்தி வாய்ந்த ஸ்ரீ சிவகவச்சம் பார்க்கலாம். இது மகாரோக நிவாரணியாக செயல்படும் அதி அற்புதமான கவச்சம். இந்த சிவகவச்சம் ரிஷபதேவரால் இயற்றப்பட்டது. இதன் சிறப்புகளை கொஞ்சம் நாம தெரிஞ்சுக்கலாம். ரிஷபதேவர் ஸ்வயம்பு மனுவின் குடும்பத்தில் ஒரு மன்னராக பிறந்தார். மேரு தேவியை மணந்து 100 குழந்தைகளை பெற்றார். அவர்கள் வளர்ந்த பிறகு அவரது மூத்த மகனுக்கு ராஜ்யத்தை ஒப்படைத்துவிட்டு காட்டில் ஓய்வு பெற்றார். அவர் சிறந்த ஞானி மற்றும் சிவபெருமானது தீவிர பக்தர். அப்போது அவர் காட்டில் பத்ராயு என்ற இளவரசனை சந்தித்தார். அந்த பத்ராயு என்ற இளவரசரையும் அவரது தாயையும் அவர்களது எதிரிகள் ராஜ்யத்திலிருந்து வெளியேற்றினர். அப்போது ரிஷபதேவர் அவருக்கு இந்த சிவ கவச்சத்தை கற்றுக் கொடுத்தார். அதை பயன்படுத்தி பத்ராயு தனது அரசாட்சியை மீண்டும் பெற்றார். இந்த கதை ஸ்காந்த புராணத்தின் ஒரு பகுதியாகும். சிவபெருமானின் மிக முக்கியமான ஸ்தோத்திரங்களில் ஒன்று இந்த சிவ கவச்சம். இது ஒருவரை பெரும் அச்சத்திலிருந்தும் அனைத்து ஆபத்துகளிலிருந்தும் காக்கிறது. மரண தருவாயில் இருப்பவர்கள் மற்றும் தீராத கொடிய நோயால் பாதிக்கப்பட்டவர்கள் கூட அந்த பிரச்சனைகளிலிருந்து விடுபட்டு நீண்ட ஆயுளை பெறுவார்கள்னு இதோட பலஸ்ருதி சொல்றது. இந்த கவச்சத்தை எவரேனும் அணிந்தால் அவர்கள் தேவர்களாலும் வணங்கப்படுவர் அப்படின்னு சொல்லப்பட்டிருக்கு. இதன் பலனை நாம் சொல்லி முடிக்க முடியாத அளவுக்கு இதுல சொல்லப்பட்டிருக்கு. இதை தாங்கள் படித்தாலே, சொன்னாலே, கேட்டாலே உணர முடியும். அந்த அளவுக்கு சக்தி வாய்ந்த கவச்சம். இதை நாம இந்த நன்னாள்ல பாராயணம் செய்யலாம். ஸ்ரீ சிவ கவச்சம். அஸ்ய ஸ்ரீ சிவ கவச்ச ஸ்தோத்ர மகா மந்திரஸ்ய ரிஷப யோகீஸ்வர ரிஷிஹி அனுஷ்டுப் சந்தக ஸ்ரீ சாம்ப சதா சிவோ தேவதா ஓம் பீஜம் நம சக்திஹி சிவாயேதி கீலகம் மம சாம்ப சதா சிவ பிரீத்யர்த்தே ஜபே விநியோகஹ ஓம் சதா சிவாய அங்குஷ்டாப்யாம் நமஹ நம் கங்காதராய தர்ஜனீப்யாம் நமஹ மம் மிருத்யுஞ்சயாய மத்யமாப்யாம் நமஹ ஷிம் ஷூலபாணயே அநாமிகாப்யாம் நமஹ வாம் பினாகபாணயே கனிஷ்டிகாப்யாம் நமஹ யம் உமாபதயே கரதலகரப்ருஷ்டாப்யாம் நமஹ ஓம் சதாசிவாய ஹ்ருதயாய நமஹ நம் கங்காதராய சிரசே ஸ்வாஹா மம் மிருத்யுஞ்சயாய சிகாயை வஷட ஷிம் ஷூலபாணயே கவசாய ஹூம் வாம் பினாக பாணயே நேத்ரத்ரயாய பௌஷட யம் உமாபதயே அஸ்த்ராய பட பூர்புவஸ்ஸுவரோமிதி திக்பந்தக தியானம் வஜ்ரதம்ஷ்ரம் த்ரிநயனம் காலகண்டமரிந்தமம் சஹஸ்ரகரமத்யுக்ரம் வந்தே சம்பும் உமாபதிம் ருத்ராக்ஷகங்கணலசத்கரதண்டயுக்மக பாலாந்தராலத்ருதபஸ்மசிதத்ரிபுண்ட்ரக பஞ்சாக்ஷரம் பரிபடன் வரமந்த்ரராஜம் த்யாயன் சதா பசுபதிம் சரணம் வ்ரஜேதாஹ அதஃப் பரம் சர்வபுராணகுஹ்யம் நிஷேஷபாபௌகஹரம் பவித்ரம் ஜயப்ரதம் சர்வவிபத்ப்ரமோசனம் வக்ஷ்யாமி ஷைவ கவச்சம் ஹிதாயதே லம் பிருத்திவ்யாத்மனே கந்தம் சமர்ப்பயாமி ஹம் ஆகாஷாத்மனே புஷ்பை பூஜயாமி யம் வாய்வாத்மனே தூபம் ஆக்ராபயாமி ரம் அக்ஞாத்மனே தீபம் தர்ஷயாமி வம் அமிர்தாத்மனே அமிர்தம் மகா நைவேத்யம் நிவேதயாமி சம் சர்வாத்மனே சர்வோபசார பூஜாம் சமர்ப்பயாமி ரிஷப உவாச நமஸ்கிருத்ய மகாதேவம் விஸ்வவ்யாபினமீஸ்வரம் வக்ஷ்யே சிவமயம் வர்ம சர்வரக்ஷாகரம் நிருணாம் சுசௌ தேஷே சமாசீனோ யதாவத் கல்பிதாசனக ஜிதேந்திரியோஜித பிராணஶ்சிந்தயே சிவமவ்யயம்
हृत्पुण्डरीकान्तरसन्निविष्टं स्वतेजसा व्याप्तनभोऽवकाशम् अतीन्द्रियं सूक्ष्ममनन्तमाद्यं ध्यायेत्परानन्दमयं महेशं ध्यानावधूता किल कर्मबन्धः चिरं चिदानन्दनिमग्नचेताः षडक्षरन्याससमाहितात्मा शैवेन कुर्यात् कवचेन रक्षां मां पातु देवो किल देवतात्मा संसारकूपे पतितं गभीरे तन्नाम दिव्यं परमन्त्रमूलं दुणोतु मे सर्वमगं हृदिस्थम् सर्वत्र मां रक्षतु विश्वमूर्तिः ज्योतिर्मयानन्दगणश्चिदात्मा अणोरणीयाणुरुशक्तिरेकः स ईश्वरः पातु भयादशेषात् यो भूस्वरूपेण बिभर्ति विश्वं पायात् स भूमेर्गिरिशोष्टमूर्तिः योपां स्वरूपेण नृणां करोति सञ्जीवनं सोऽवतु मां जले कल्पावसाने भुवनानि दग्ध्वा सर्वाणि यो नृत्यति भूरिलीलः सकालरुद्रोऽवतु मां दवाग्नेः वात्यादिभीतेरखिला च तापात् प्रदीप्तविद्युत्कनकावभासो विद्यावराभीतिकुटारपाणिः चतुर्मुखस्तत्पुरुषस्त्रिनेत्रः प्राच्यां स्थितो रक्षतु मामजस्रं कुटारकेटाङ्कुशशूलडक्का कपालपाशाक्षगुणान् ददानः चतुर्मुखो नीलरुचिस्त्रिनेत्रः पायादघोरो दिशि दक्षिणस्याम् कुन्देन्दुशङ्कस्फटिकावभासो वेदाक्षमाला वरदा भयाङ्कः त्रयक्षश्चतुर्वक्त्र उरुप्रभावः सद्योदिजातोऽवतु मां प्रतीच्यां वराक्षमाला भयटङ्कहस्तः सरोजकिञ्जल्कसमानवर्णः त्रिलोचनश्चारुचतुर्मुखो मां पायादुदीच्यां दिशि वामदेवः वेदाभयेष्टाङ्कुशटङ्कपाश कपालडक्काक्षरशूलपाणिः सितद्युतिः पञ्चमुखोऽवतान् माम् ईशान ऊर्ध्वं परमप्रकाशः मूर्धानमव्यान् मम चन्द्रमौलिः बालं ममाव्यादत बालनेत्रः नेत्रे ममाव्याद्भगनेत्रहारी नासां सदा रक्षतु विश्वनाथ पाया श्रुति मे श्रुतिगीतकीर्तिः कपोलमव्यात् सततं कपाली वक्त्रं सदा रक्षतु पञ्चवक्त्रः जिह्वां सदा रक्षतु वेदजिह्वः कण्ठं गिरीशोऽवतु नीलकण्ठः पाणिद्वयं पातु पिनाकपाणिः दोर्मूलमव्यान् मम धर्मबाहुः वक्षस्थलं दक्षमकान्तको व्यात् ममोदरं पातु गिरीन्द्रधन्वा मद्यं ममाव्यान् मदनान्तकारी हेरम्बतातो मम पातु नाभिं पायात् कटिं दुर्जटिरीश्वरो मे स्मरारिरव्यान् मम गुह्यदेशं पृष्ठं सदा रक्षतु पार्वतीशः ऊरुद्वयं पातु कुबेरमित्रः जानुद्वयं मे जगदीश्वरो व्यात् जङ्गायुगं पुङ्गवकेतुरव्यात् पादौ ममाव्यात् सुरवन्द्यपादः महेश्वरः पातु दिनादिया मे मां मध्ययामेव तु वाम देवः त्रिलोचनः पातु तृतीययामे वृषध्वजः पातु दिनान्त्ययामे
पायान्निषादौ शशिशेखरो मां गंगाधरो रक्षतु मां निशीते गौरीपतिः पातु निशावसाने मृत्युंजयो रक्षतु सर्वकालं अन्तस्थितं रक्षतु शंकरो मां स्थाणुः सदा पातु बहिस्थितं मां तदंतरे पातु पतिः पशूनां सदाशिवो रक्षतु मां समन्तात् तिष्ठन्तमव्याद् भुवनैकनाथः पायाद्वजन्तं प्रमतादिनाथः वेदान्तवेद्योऽवतु मां निषण्णम् मामव्ययः पातु शिवशयानं मार्गेषु मां रक्षतु नीलकण्टकः शैलादिदुर्गेषु पुरत्रयारिः अरण्यवासादिमहाप्रवासे पायान् मृगव्याध उदारशक्तिः कल्पान्तकालोग्रपटुप्रकोप स्फुटाटहासो चलितांडकोशः गोरारिसेनार्णव दुर्निवार महाभयाद्रक्षतु वीरभद्रः पत्यश्रवमातंगस्तावरूतिनी सहस्रलक्षायुतकोटिभीषणम् अक्षौहिणीनां शतमाततायिनां चिन्त्यान्मृडो घोरकुटारधारया निहन्तु दस्युन्प्रलयानलार्चिः ज्वलत्त्रिशूलं त्रिपुरान्तकस्य शार्दूलसिंहर्क्षवृकादिहिंस्रान् सन्त्रासयत्वीषदनुः पिनाकः दुःस्वप्नदुःशकुणदुर्गतिदौर्मनस्य दुर्भिक्षदुर्व्यसन दुःसह दुर्यशांसि उत्तापतापविषभीतिमसद्ग्रहार्तिं व्याधींश नाशयतु मे जगता मदीशः ॐ नमो भगवते सदाशिवाय सकलतत्त्वात्मकाय सर्वमन्त्रस्वरूपाय सर्वयन्त्राधिष्ठिताय सर्वतन्त्रस्वरूपाय सर्वतत्त्वविदूराय ब्रह्मरुद्रावतारिणे नीलकण्ठाय पार्वतीमनोहरप्रियाय सोमसूर्याग्निलोचनाय भस्मोद्धूलितविग्रहाय महामणिमुकुटधारणाय माणिक्यभूषणाय सृष्टिस्थितिप्रलयकालरौद्रावताराय दक्षाध्वरध्वंसकाय महाकालभेदनाय मूलाधारैकनिलयाय तत्त्वातीताय गंगाधराय सर्वदेवादिदेवाय षडाश्रयाय वेदांतसाराय त्रिवर्गसाधनाय अनंतकोटिब्रह्मांडनायकाय अनंत वासुकी तक्षक कर्कोटक शंक कुलिक पद्म महापद्मेति अष्टमहानागकुलभूषणाय प्रणवस्वरूपाय चिदाकाशाय आकाश दिक्स्वरूपाय ग्रहनक्षत्रमालिने सकलाय कलंकरहिताय सकललोकैककर्त्रे सकललोकैकभर्त्रे सकललोकैकसंहर्त्रे सकललोकैकगुरवे सकललोकैकसाक्षिणे सकलनिगमगुह्याय सकलवेदान्तपारगाय सकललोकैकवरप्रदाय सकललोकैकशङ्कराय सकलदुरितार्तिभञ्जनाय सकलजगदभयङ्कराय शशाङ्कशेखराय शाश्वतनिजावासाय निराकाराय निराभासाय निरामयाय निर्मलाय निर्लोभाय निर्मदाय निश्चिन्ताय निरहंकाराय निरंकुशाय निष्कलंकाय निर्गुणाय निष्कामाय निरूपप्लवाय निरवध्याय निरंतराय निष्कारणाय निरातंकाय निष्प्रपंचाय निस्संगाय निर्द्वंद्वाय निराधाराय निरागाय निष्क्रोधाय निर्लाय
निर्लोपाय निष्पापाय निर्भयाय निर्विकल्पाय निर्भेदाय निष्क्रियाय निस्तुलाय निस्संशयाय निरंजनाय निरुपम विभवाय नित्यशुद्ध बुद्ध मुक्त परिपूर्ण सच्चिदानंदाद्वयाय परमशांत स्वरूपाय परमशांत प्रकाशाय तेजो रूपाय तेजोमयाय तेजोधिपतये जय जय रुद्र महारुद्र महारौद्र भद्रावतार महाभैरव कालभैरव कल्पांतभैरव कपालमालाधर कट्वांगचर्म खड्गधर पाशांकुश डमरु त्रिशूल चाप बाण गदा शक्ति बिंदी पाल तोमर मुसल भुशुंडी मुद्गर पाश परिगशतग्नि चक्राद्यायुध भीषणाकार सहस्रमुख दंश्राकरालवदन विकटाट्टहास विस्फाटित ब्रह्मांड मंडल नागेन्द्र कुंडल नागेन्द्र हार नागेन्द्र वलय नागेन्द्र चर्मधर नागेन्द्र निकेतन मृत्युंजय त्रयंबक त्रिपुरांतक विश्वरूप विरूपाक्ष विश्वेश्वर वृषभवाहन विषविभूषण विश्वतोमुख सर्वतोमुख माम रक्ष रक्ष ज्वलज्वल प्रज्वल प्रज्वल महामृत्युभयं शमय शमय अपमृत्युभयं नाशय नाशय रोगभयं उत्सादयोत्सादय विषसर्पभयं शमय शमय चोरान् मारय मारय मम शत्रून् उच्चाटयोच्चाटय त्रिशूलेन विदारय विदारय कुटारेण बिंदी बिंदी खड्गेन चिंदी चिंदी खट्वांगेन विपोदय विपोदय मम पापं शोधय शोधय मुसलेन निःशेषय निःशेषय बाणै संताडय संताडय यक्ष रक्षांसि भीषय भीषय अशेष भूतान् विद्रावय विद्रावय कूष्मांड भूत वेताल मारीगण ब्रह्म राक्षस गणान् संत्रासय संत्रासय मम अभयं कुरु कुरु नरक महाभयान् माम उद्धर उद्धर वित्रस्तं माम आश्वासय आश्वासय अमृतकटाक्ष वीक्षणेन माम आलोकय आलोकय संजीवय संजीवय क्षुत्तृष्णार्थं माम आप्यायय आप्यायय दुःखातुरं माम आनंदय आनंदय शिवकवचेन माम आचादय आचादय हर हर मृत्युंजय त्रयंबक सदाशिव परमशिव नमस्ते नमस्ते नमः ओम सदाशिवाय अंगुष्ठाभ्यां नमः नम गंगाधराय दर्जनीभ्यां नमः मम मृत्युंजयाय मध्यमाभ्यां नमः शिं शूलपाणये अनामिकाभ्यां नमः वाम पिनाकपाणये कनिष्ठिकाभ्यां नमः यम उमापतये करतलकरपृष्ठाभ्यां नमः ओम सदाशिवाय हृदयाय नमः नम गंगाधराय शिरसे स्वाहा मम मृत्युंजयाय शिखायै वशट शिं शूलपाणये कवचाय हूं वाम पिनाकपाणये नेत्रत्रयाय वौषट यम उमापतये अस्त्राय पट भूर्भुवस्सुवरोमिति दिग्विमोकः ऋषभ उवाच इत्येतत् परमं शैवं कवचं व्याहृतं मया सर्वबाधा प्रशमनं रहस्यं सर्वदेहिनां यः सदा धारयेन्मर्त्य शैवं कवचमुत्तमं न तस्य जायते क्वापि भयं शम्भोरनुग्रहात् क्षीणायुः प्राप्त मृत्युर्वा महारोगः तोपि वा
सद्यः सुखमवाप्नोति दीर्घमायुश्च विन्दति सर्वदारिद्र्यशमनं सौमाङ्गल्यविवर्धनं यो दत्ते कवचं शैवं सदेवैरपि पूज्यते महापातकसङ्गातैर्मुच्यते चोपपातकैः देहान्ते मुक्तिमाप्नोति शिववर्माणुभावतः त्वमपि श्रद्धया वत्स शैवं कवचमुत्तमं धारयस्व मया दत्तं सद्यः श्रेयो ह्यवाप्स्यसि श्रीसूत उवाच इत्युक्त्वा ऋषभो योगी तस्मै पार्थिवसूनवे ददौ शङ्खं महारावं खड्गं वारिनिषूदनं पुनश्च भस्म सम्मन्त्र्य तदङ्गं परितोऽस्पृशत् गजानां षट्सहस्रस्य त्रिगुणस्य बलं ददौ भस्मप्रभावात् सम्प्राप्तबलैश्वर्यधृतिस्मृतिः सराजपुत्रः शुशुभे शरदर्क इव श्रिया तमाह प्राञ्जलिं भूय सयोगी नृपनन्दनम् एष खड्गो मया दत्तस्तपो मन्त्राणुभावतः शितधारमिमं खड्गं यस्मै दर्शयसे स्फुटं स सद्यो म्रियते शत्रुः साक्षान् मृत्युरपि स्वयम् अस्य शङ्खस्य निर्ह्लादं ये शृण्वन्ति तवाहिताः ते मूर्छिताः पतिष्यन्ति न्यस्तशस्त्राविचेतनाः खड्गशङ्का विमौ दिव्यौ परसैन्यविनाशनौ आत्मसैन्यस्वपक्षाणां शौर्यतेजो विवर्धनौ एतयोश्च प्रभावेन शैवेन कवचेन च द्विषट्सहस्रनागानां बलेन महतापि च भस्मधारणसामर्थ्या शत्रुसैन्यं विजेष्यसे प्राप्य सिंहासनं पित्र्यं गोप्तासि पृथिवीमिमाम् इति भद्रायुषं सम्यगनुशास्य समातृकं ताभ्यां सम्पूजितः सोत योगी स्वैरगतिर्ययौ इति श्रीस्कान्दमहापुराणे ब्रह्मोत्तरखण्डे श्रीशिवकवचप्रभाववर्णनं नाम द्वादशोऽध्यायः सम्पूर्णः श्रीगुरुभ्यो नमः।